So guys, we are in Rishikesh and we are sitting and I just had cooler wali chai और one. He's my husband and मेरे को आज इतनी बड़ी चाय मिली 50 रुपीज़ की. So मेरा आज का दिन पूरा. And I want to share one thing कि मेरे को शॉपिंग करनी है. मेरे हस्बैंड मेरे को शॉपिंग नहीं करने देते और सबसे अच्छी बात मुझे मेरे पैसों से भी शॉपिंग नहीं करने देते. मैं छुप छुप के शॉपिंग करती हूँ, अंडर द टेबल पैसे देती हूँ. किसको? शॉपकीपर्स को. सो दिस इज समथिंग इंटरेस्टिंग अबाउट हिम. ये सब काल्पनिक है, इसका सच्ची घटनाओं से कोई वास्ता नहीं है. वास्ता है गाइस. सी यू कैन सी द ब्यूटी and beauty of my husband. He's very nice.